खांसी में, हाँ ये खांसी दोनों में- पैर मिला के रखेंगे, हाँ, ठीक है। क्या दोनों घुटना बराबर है। और हाँ, और हाथ कैसे रखना है मिला के? ऐसे ये मतलब दोनों पंजा सटा है। हाँ। और कितनी देर तक करते हैं इसको? वही लगभग 10 मिनट। वैसे बैठे रहते हैं सांस ऐसा में? एकदम पंजा सटा के हाँ। बराबर से, और मुंह खोलते नहीं, मुंह पे। बहुत बढ़िया।